मेरी जान हर मेरी माँ। अब अगर आप भी अलग अलग नंबर पर अलग अलग रिंगटोन लगाना चाहते हो तो इसके लिए सबसे पहले अपना फोन ऐप ओपन करिए। अब जिस नंबर पर आप रिंगटोन लगाना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। अब थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको कॉन्टेक्ट रिंगटोन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करें। अब यहाँ ऑन दिस डिवाइस पर क्लिक करके अपने मनपसंद रिंगटोन को आप यहाँ से लगा सकते हैं। इसके लिए आपको पहले ही अपनी मनपसंद रिंगटोन को गूगल पर जाकर डाउनलोड करनी पड़ेंगी, देन आप उसे यहाँ सेट कर सकते हैं। बस अब जब भी आपके फेवरेट पर्सन, मम्मी पापा या किसी अदर नंबर से कॉल आएगा तो वही रिंगटोन बजेगी जो आपने उस कॉन्टेक्ट पर सेट की है।